हेलो फ्रेंड्स। आज मैं आपसे एक बच्चे के बारे में बात करूंगा। इस बच्चे को लगभग 1 से 1.5 महीने से खांसी चल रही थी, बार बार बुखार आ रहा था। तो इस बच्चे के माँ बाप बच्चे को लेके बहुत जगह घूमते रहे, निमोनिया का इलाज कराते रहे, लेकिन निमोनिया ठीक ना होने की बजाय बढ़ते रहा। तो थोड़ी सी लापरवाही के कारण से कई बार बच्चों का निमोनिया बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। निमोनिया मतलब कि फेफड़े में कफ जम जाना, गीली गीली कफ वाली खांसी आना, बार बार बुखार आना, भूख न लगना, सुस्त रहना और सांस तेज तेज चलना। कभी भी बच्चों में लंबी खांसी, बुखार और सुस्त होना, इन चीजों को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। तो आज जिस बच्चे के बारे में मैं आपसे बात करूंगा, तो इस बच्चे को लगभग 1 से 1.5 महीने से खांसी थी और बुखार आ रहा था। तो जब ये बच्चा हमारे पास आया था तो इसकी सांस की रफ्तार बहुत तेज थी और बुखार बहुत तेज था, बच्चा एकदम सुस्त था। तो जब इसका एक्सरे किए तो एक्सरे में पता चला कि इसके फेफड़े के बाएं वाले हिस्से में, बाएं फेफड़े में खूब सारा मवाद भरा हुआ है। तो उस मवाद को ड्रेन डाल के हमने निकाला। तो लगभग उस छोटे से बच्चे के फेफड़े से 1 से 1.5 लीटर मवाद बाहर निकला है और बहुत मुश्किल से बच्चे की जान बच पाई। तो ये प्रोसीजर मैं इस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचा रहा हूं कि कैसे ट्यूब डालते हैं, कैसे मवाद बाहर निकलती है और कितना मवाद बह के बाहर निकला। तो ये वीडियो डालने का मेरा उद्देश्य आपको विचलित करना कतई नहीं है। उद्देश्य सिर्फ इतना है कि आपको आगाह करना, बच्चों की खांसी, बुखार, निमोनिया से संबंधित आपको जानकारी देना और समय रहते आप लोग उचित स्टेप उठाएं, तुरंत डॉक्टर से इलाज करवाएं। तो ये मैसेज आप तक पहुंचाना चाहता हूं। इस वीडियो के लास्ट में आप देखेंगे कि जिस बच्चे के फेफड़े से 1.5 लीटर मवाद निकाले हैं, वो बच्चा अभी मेरे साथ बैठ के मेरे से बात करेगा। उसके फादर भी मेरे साथ बैठ के बात करेंगे। बच्चा एकदम स्वस्थ है, एकदम खेलता कूदता बच्चा है, खाना पीना बढ़िया से चालू हो गया है उसका।
जैसे मैं आपसे बात कर रहा था, वो बच्चा हमारे सामने बैठा हुआ है और इसके फादर रविशंकर जी भी हमारे साथ में हैं। तो बच्चा नोवेश एकदम स्वस्थ अभी दिखाई दे रहा है आपको। तो आपने वीडियो में देखा होगा कि कैसे इसके फेफड़े से 1.5 लीटर के आसपास करीब मवाद हमने निकाली और लगभग ट्यूब को हमने 3-4 दिन लगे रहने दिया। 3-4 दिन तक थोड़ा थोड़ा मवाद निकल के आते रहा। अभी बच्चा एकदम स्वस्थ लग रहा है। लगभग 6 दिन हो गया यहाँ पर। 6 दिन में बच्चा एकदम स्वस्थ हो गया, सांस भी नहीं चल रही, बढ़िया खा पी रहा है, एकदम दुरुस्त लग रहा है। तो आप बताइए क्या हुआ था इसको, क्या तकलीफ हो रही थी? सर 1-1.5 महीना से तबीयत खराब है इसका, बिल्कुल बुखार। थोड़ा सा जोड़ के 1-1.5 महीना से बुखार आ रहा था और कई डॉक्टर को दिखाया, कैस्ट्रोल लवन, इधर बड़ौदा में भी चेक करा। हाँ। तो इधर पामगढ़ में पंडित जी ने बताया कि यही का सिहारे के यहाँ चले जाओ। हाँ। तो यही आए हैं। तो जब जाके बढ़िया वो आए थे तब बहुत तो उदास। मतलब ये पहले क्या तकलीफ हो रही थी इसको? शुरुआत में क्या था? बुखार। फिर उसके बाद खांसी वासी चालू हुआ? हाँ। अच्छा, खाली ज्यादातर बुखार ही था इसका। अच्छा, ठीक है। फिर ये जब आप यहाँ लेके आए थे तब क्या समस्या के साथ आप आए थे यहाँ पर? मतलब बहुत सीरियस टाइप था सर। सीरियस हो गया था बच्चा? हाँ। मतलब क्या सांस वास लेने में दिक्कत हो रही थी? तकलीफ हो रहा था और पसली जैसी चल रही थी इसकी तेज, है ना? तो फिर आपको कमजोरी ज्यादा कमजोरी भी लग रहा था, खाना बंद कर दिया था, एकदम सुस्त हो गया था। तो जैसे यहाँ पर आए थे तो अपन ने एक्सरे किया, उसमें देख के हमने बताया कि वो मवाद भरा है फेफड़े में। जी हाँ। फिर इसका मैंने आपको बताया कि मवाद निकालना पड़ेगा, है ना? फिर अपन ने मवाद इसका निकाला। जी हाँ। तो अभी आपको क्या लगता है, मतलब मवाद निकालना से लेकर अभी तक का आपका अनुभव कैसा रहा? मतलब ऐसे तो मुझे बढ़िया लगा था यहाँ के। अच्छा लगता है, हाँ, है ना? और निवेदन है जो अस्पताल गया वो पूरा स्टाफ को बहुत सेवा करे। हाँ। तो ये जैसे अभी अपन ने मवाद निकाला तो उसके बाद से तो इसको देख के कोई बोल नहीं सकता कि बहुत ज्यादा निमोनिया रहा होगा, इतना सीरियस रहा होगा, नहीं, है ना? पहले तो बहुत ही सीरियस था। हाँ। अब तो बहुत अच्छा दिख रहा है, बढ़िया हो गया अभी तो एकदम। बढ़िया गोलगप्पा हो गया। तो मतलब आपको ये समझ में आया कि बच्चों की खांसी को नजरअंदाज नहीं करना नहीं करना चाहिए, है ना? यदि लंबा बच्चे को खांसी हो रहा है, बहुत दिन से बुखार चल रहा है, जी हाँ, तो हमें तुरंत इलाज लेना चाहिए। हाँ। उसको नजरअंदाज नहीं करना चाहिए, नहीं तो इस तरीके से बहुत ज्यादा निमोनिया विकसित होने का चांसेस रहता है। तो आप तक ये मैसेज पहुंचाना था कि हमें छोटी सी चीज में भी लापरवाही नहीं बरतना चाहिए। खांसी जैसी चीज से भी बड़ा सा निमोनिया बनने का चांस रहता है, खासकर छोटे बच्चों में जिनकी रोग से लड़ने की क्षमता कम रहती है। धन्यवाद।